So hello everyone, a very good morning to all of you. Welcome back once again to the session of PIB 24/7. Aaj ka session guys kafi important hai because we are going to discuss two international news today. And so let's start with the session, but before we begin, do subscribe to our channel and press the bell icon. And for the daily quiz, you can join our Telegram group. Hamara Telegram group aap log join kar lo fatafat se, aur usme daily quizzes aate hain, uska answer do aur uska benefit uthao, right? And these are the topics, guys, that we are going to discuss today. So first of all, we will discuss about the steel industry in India. So अभी आप सबको पता होगा कि लोकसभा का session start हो चुका है. So उसमें सारी ministries ने अपने-अपने reply submit किए हैं कि उन्होंने इस दौरान क्या-क्या काम किया उनके ministry ने. So उसी तरीके से जो ministry of steel है, उन्होंने एक written reply भेजा है about the steel industry in India, about the progress जो कि हुई है in the steel industry recently. Next, we will move on to Global Economic Freedom Index 2020. Then we will discuss about UN's Commission on Status of Women, and this was in news because recently India ने इसको join किया है as a member. Okay, ये जो UN Commission on Status of Women है, इसको India ने join किया है. Alright, so remember this. And then we will move on to ASEAN India Ministerial Meeting, जो कि virtually हुई थी recently, and it was co-chaired by our Foreign Affairs Minister S. Jayshankar. Okay. So guys, these are the four topics that we are going to discuss today. So let's start with question number one. So question number one is, what which of the following is not true about the steel industry in India? So this question is about the steel industry, the progress jo ki hui hai in the steel industry. Okay, so let us first discuss what is the news. So recently guys, Union Minister of Steel. So write down in comments the name of the Union Minister of Steel. Jo Union Minister of Steel hai, unka naam batana hai. And let me give you a hint. The Union Minister of Steel is also the Minister of Petroleum and Natural Gas. Petroleum and Natural Gas ke bhi minister hai wo. So you write down in comments his name and also his Lok Sabha or Rajya Sabha constituency. Kya wo Lok Sabha ke member hai ya wo Rajya Sabha ke member hai? Kahan ke bhi member hai, unki constituency write down in the comments. So this Union Minister of Steel stated that the steel companies in India have enhanced their capabilities, production and sale. इन्होंने ये बोला है written reply में कि जो हमारे देश के steel की companies हैं, उनकी जो capabilities हैं, वो बड़ी है, उनका production बड़ा है, उनका sale बड़ा है. And in fact, India is the second largest producer of the steel in the world after China. Okay. So these are some improvement that was quoted by the Union Minister of Steel. So he said that India was a net exporter of steel in the year 2019-20. 2019-20 में जो इंडिया था वो नेट एक्सपोर्टर था स्टील का. देन ही सेड दैट इंडिया इज नाउ द सेकंड हाईएस्ट स्टील प्रोड्यूसर इन द वर्ल्ड आफ्टर चाइना, एंड एट नंबर थ्री इट इज जापान. नंबर वन पे इट इज चाइना, नंबर टू इंडिया, एंड नंबर थ्री जापान. एंड जो हमारी कैपेसिटी है फॉर डोमेस्टिक क्रूड स्टील प्रोडक्शन वो भी एनहांस हुई है. जो क्रूड स्टील के जो प्रोडक्शन है उसकी कैपेसिटी में भी एनहांस इजाफा हुआ है. और ये आपको डेटा याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, बट स्टिल अगर याद हो जाता है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज इट इज नॉट इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जाम. एंड जो क्रूड स्टील प्रोडक्शन है वो भी काफी ज्यादा ऊपर गई है. ऑलराइट, सो दीज आर सम इंप्रूवमेंट दैट वाज कोटेड बाय द यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टील. एंड ये जो इंप्रूवमेंट्स हुई है ये क्यों हुई है ये बताया गया बाय द मिनिस्ट्री. सो दीज आर सम स्टेप्स दैट वाज टेकन बाय द गवर्नमेंट टू इंप्रूव द कंडीशंस, टू इंप्रूव द प्रोडक्शन एंड सेल इन द स्टील सेक्टर. राइट, सो द मिनिस्ट्री इज प्रोवाइडिंग स्किल ट्रेनिंग थ्रू इट्स थ्री स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट. जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टील है उसके पास तीन स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, उसके थ्रू जो है स्किल प्रोवाइड कराई जा रही है, स्किल ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जा रही है टू द स्टेक होल्डर्स रिलेटेड टू द स्टील प्रोडक्शन. एंड एक पॉलिसी है जिसका नाम है पूर्वोदय इनिशिएटिव. अंडर दिस इनिशिएटिव सेटिंग अप ऑफ ग्रीन फील्ड स्टील क्लस्टर्स इज ऑर्गेनाइज. जो स्टील ग्रीन फील्ड स्टील क्लस्टर का मतलब क्या हुआ, ऐसे वेंचर्स ऑफ द स्टील क्लस्टर और ऐसे वेंचर्स ऑफ द स्टील जो कि पहले एग्जिस्ट नहीं करते थे. मैंने आपको पहले भी बताया था ग्रीन फील्ड का मतलब ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट्स वो होते हैं जो कि नए प्रोजेक्ट्स होते हैं जो कि पहले एग्जिस्ट नहीं करते हैं. राइट, सो अंडर पूर्वोदय इनिशिएटिव ग्रीन फील्ड स्टील क्लस्टर्स फॉर्म किए गए हैं. एंड देयर इज ऑल्सो वन स्कीम फॉर प्रमोशन ऑफ रिसर्च एंड डेवलपमेंट इन आयरन एंड स्टील सेक्टर विच इज टू एनहांस द रिसर्च एंड डेवलपमेंट इन द स्टील एंड आयरन सेक्टर. So these are some steps that were taken by the government recently to improve the conditions of the steel industry in India. But there are some challenges also. कुछ challenges भी हैं और वो क्या क्या हैं? सबसे पहला challenge हमारे पास ये है that there is a large capital requirement in the steel industry जो कि हम afford नहीं कर पा रहे, जो कि हमारे business houses afford अभी नहीं कर पा रहे. इसके अलावा there is a huge demand, जो हमारे देश की demand है steel की वो बहुत ज्यादा है, उसको हम
पूरा नहीं कर पा रहे हैं ढंग से, हमें कुछ ना कुछ स्टील कहीं ना कहीं से इंपोर्ट कराना ही पड़ता है. ओके, एंड देन वी हैव इंफीरियर क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स, उतनी ज्यादा जो प्रोडक्ट्स की क्वालिटी है वो उतनी ज्यादा अच्छी नहीं है. एंड फाइनली लो प्रोडक्टिविटी, जो प्रोडक्टिविटी है वो हमारी जो स्टील मैन्युफैक्चरर्स है उनकी प्रोडक्टिविटी बहुत कम है, जितना प्रोडक्शन होना चाहिए उतना प्रोडक्शन नहीं हो रहा है. राइट, सो दीज आर सम चैलेंजेस एंड नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन. दिस वॉज ऑल अबाउट दिस न्यूज. सो द क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू अबाउट द स्टील इंडस्ट्री. सो इंडिया वॉज द नेक्स्ट एक्सपोर्टर ऑफ स्टील इन द ईयर 2019-20. दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. इंडिया इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ स्टील इन द वर्ल्ड. नो, इंडिया इज नॉट द लार्जेस्ट. इनफैक्ट इंडिया इज द सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर. राइट, सो दिस इज इनकरेक्ट. एंड सूर्योदय इनिशिएटिव वॉज लॉन्च बाय द गवर्नमेंट फॉर सेटिंग अप ऑफ ग्रीनफील्ड स्टील क्लस्टर. अब देखो इस तरीके के जो वर्ड्स हैं कंफ्यूज करने के लिए एग्जाम में जरूर आते हैं. द नेम ऑफ द इनिशिएटिव इज वॉट? पूर्वोदय. नाम क्या है? पूर्वोदय. पर यहां पे क्या दे दिया? सूर्योदय. सो दिस स्टेटमेंट इज अगेन इनकरेक्ट. सो द इनिशिएटिव नेम इज पूर्वोदय इनिशिएटिव. सो वी हैव टू इनकरेक्ट स्टेटमेंट एंड वी हैव टू फाइंड द नॉट ट्रू, यानी इनकरेक्ट हमें फाइंड आउट करना है. सो देयरफॉर द करेक्ट आंसर विल बी व्हाट गाइस? 2 and 3. ऑप्शन बी, ओनली 2 and 3 विल बी द करेक्ट आंसर. एंड आई होप यू गॉट द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. एंड नाउ क्वेश्चन नंबर 2. सो क्वेश्चन नंबर 2 इज अबाउट द ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 एंड वी हैव टू फाइंड द करेक्ट स्टेटमेंट रिगार्डिंग दिस इंडेक्स. ओके, सो लेट अस फर्स्ट डिस्कस द इंडेक्स. सो दिस इंडेक्स, ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स, वॉज रिसेंटली लॉन्च बाय कैनेडाज फ्रेजर इंस्टीट्यूट. कैनेडा का एक इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट का नाम याद रखेंगे, यू शुड रिमेंबर द नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट. The name is Fraser Institute. All right, and these are the key points. So ये 24वां edition है. This is the 24th edition of the report, and the rankings are based on the 2018 data. जो data है वो 2018 का है, और ये जो edition है वो कौन सा है? 24th edition है of the report, and it was launched by Canada's Fraser Institute. जो Canada का Fraser Institute है उसने launch किया है. And इसके अंदर जो degree of economic freedom है, that is measured in 5 areas. 5 areas में degree of economic freedom को measure किया गया है. Number 1 is the size of government. Number 2, legal system and property right. Sound money, freedom to trade internationally and regulation. So these are the 5 areas जिसमें degree of economic freedom को measure किया गया है. Okay. And इन 5 areas के बारे में detail में जानने की हमें कोई जरूरत नहीं है, because index से जो question आता है वो generally क्या आता है? एक तो आएगा कि किस कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने इसने लॉन्च किया, इंडिया की रैंकिंग और वर्ल्ड की रैंकिंग, मोस्टली यही आते हैं. एंड कभी कभी क्वेश्चन आता है इंडिकेटर्स से, और जो इंडिकेटर का क्वेश्चन होता है वो भी उसकी हेडिंग का क्वेश्चन होता है. ऐसा नहीं होता कि इंडिकेटर्स के अंदर डिटेल में जाके क्वेश्चन पूछा जाए. ओके, सो आपको इसको डिटेल में पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द रैंकिंग. सो इंडिया इज रैंक्ड एट 105, और इंडिया की जो इससे पिछली वाली रैंक थी That was 79, so India की जो rank है वो 26 ranks कम हो गई है, यानी कि इंडिया में economic freedom जो है वो खतरे में है. And the top 5 countries are Hong Kong, Singapore, New Zealand, Switzerland and United States. So these are the top 5 countries and India is ranked at 105. And along with India, Brazil is also ranked at 5. Brazil की जो ranking है वो भी कितनी है? 105 है. Okay, so these are about, this is about the ranking and the Global Economic Freedom Index 2020. Now let's talk about the question. We have to find the correct statement. So this is the 24th edition of the index. This is absolutely correct. Hong Kong is ranked number 1. This is again absolutely correct. And there are 10 areas to measure the degree of economic freedom. No, there are 5 areas to measure the degree of economic freedom. So this statement is incorrect, which means the correct answer will be what? Option A, only 1 and 2, because we have to find the correct statement regarding the index. Okay. Now let's move on to the question number 3. So along with India, which country has been selected as the member of United Nations Commission on Status of Women? So ye jo organization hai isme bhi recently jo Asia Pacific region ke andar jo vacancies thi, do countries ki vacancies thi Asia Pacific region mein. So 3 countries aise thi jinhone participate kiya in the election, they have contested the election, and 2 countries won. One we all know is India, and another country is What? अफगानिस्तान. जो तो दूसरी कंट्री है वो कौन है? अफगानिस्तान है, जिस जो कि मेंबर बन गई है ऑफ द यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन. ओके, सो रिसेंटली इंडिया एंड अफगानिस्तान वर इलेक्टेड एज द मेंबर ऑफ यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन. एंड दिस कमीशन, दिस ऑर्गेनाइजेशन इज अ बॉडी ऑफ, इज अ सब्सिडरी ऑफ यूनाइटेड नेशन इकोसॉक. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, रिमेंबर दिस, बिकॉज इट इज इन न्यूज, तो इट कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जाम कि ये जो यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन है ये
किसका सब्सिडरी है, किसका पार्ट है. सो इट इज अ पार्ट ऑफ यूनाइटेड नेशन इकोसॉक. सो इंडिया, अफगानिस्तान एंड चाइना, इन तीनों ने कंटेस्ट किया था इलेक्शन, जिसमें से ऑफकोर्स इंडिया और अफगानिस्तान वर इलेक्टेड एंड इंडिया गेटिंग द मेंबरशिप फॉर 4 years. 4 साल के लिए मेंबरशिप मिली है, स्टार्टिंग फ्रॉम 2021 टू 2025. 2021 से लेके 25 तक 4 साल तक के लिए इंडिया को इसकी जो मेंबरशिप है वो दी गई है. एंड दिस कमीशन, यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ वुमेन, इट वॉज एस्टैब्लिश इन द ईयर 1946 एंड इट इज ऑल्सो हेडक्वार्टर्ड इन न्यूयॉर्क. इट्स एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर इज फुमजिले लांबो. फुमजिले लांबो, रिमेंबर द नेम ऑफ द एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, बिकॉज ऐसे जो कमीशन होते हैं ये कभी कभी न्यूज में आते हैं. सो ये अब रिसेंटली न्यूज में आया है, तो इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, राइट. एंड वॉट इट डज, इट प्रमोट्स जेंडर इक्वालिटी एंड एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन. जो इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव है, दैट इज टू प्रमोट जेंडर इक्वालिटी एंड टू एम्पावर द वुमेन. ओके, सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन. Question was, along with India, which country has been selected as the member of UN's commission? So Afghanistan is the correct answer, as I told you earlier. Option D, Afghanistan, will be the correct answer to this question. All right. And now, guys, let's move on to question number. Once again, question number 4 and 5. So question number 4 and 5 are based on ASEAN-India ministerial meeting. So let us first discuss what is the news. सो गाइज, रिसेंटली आसियान इंडिया मिनिस्टीरियल मीटिंग हुई थी वर्चुअली. सो इट वॉज हेल्ड वर्चुअली. आजकल सारी जितनी भी मीटिंग है वर्चुअली हो रही है, आप सबको पता होगा, बिकॉज ऑफ पैंडमिक. एंड इट वॉज को चेयर्ड बाय डॉक्टर एस जयशंकर एंड हिज काउंटर पार्ट ऑफ थाईलैंड डॉन प्रमुद विनय. रिमेंबर दिस नेम ऑल्सो, ओके, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इस आसियान इंडिया मिनिस्टीरियल मीटिंग को को चेयर अलॉन्ग विद एस जयशंकर किन्होंने किया. सो ही इज द फॉरन मिनिस्टर ऑफ थाईलैंड डॉन प्रमुद विनय. ओके, एंड दिस मीटिंग was held to review the ASEAN-India strategic partnership in the areas of maritime cooperation, connectivity, education and capacity building. जो ASEAN-India की strategic partnership है in the different areas, उसको review करने के लिए इस meeting को किया गया. और review में क्या क्या results आए, that is not important for all of us, that is not important for exam, वो हमारे exam point of view से बिल्कुल भी important नहीं है, वो हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, that is not important. But एक जो की पॉइंट उसमें से निकल के आया वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है. देर वॉज अडॉप्शन ऑफ आसियान इंडिया प्लान ऑफ एक्शन फॉर द नेक्स्ट 5 years. 2021 से लेके 25 तक आसियान इंडिया प्लान ऑफ एक्शन है, प्लान ऑफ एक्शन को अडॉप्ट किया गया. ओके, और इस प्लान के अकॉर्डिंग 3 बातें हैं जो कि इंपॉर्टेंट है. सो दिस प्लान एनवाइसेज इज द कोऑपरेशन इन 3 fields. ओके, 3 fields के अंदर कोऑपरेशन को बढ़ावा देना है. द 3 fields आर ट्रेड, मैरिटाइम सिक्योरिटी एंड काउंटर टेररिज्म. 3 fields की बात की गई इन दिस प्लान ऑफ एक्शन फॉर 5 years. एंड अदर थिंग इज मेकिंग आसियान इंडिया फ्री ट्रेड एरिया मोर यूजर फ्रेंडली. जो आसियान इंडिया का फ्री ट्रेड एरिया है उसको यूजर फ्रेंडली बनाना है, ताकि ट्रेड करते वक्त किसी भी तरीके की परेशानी ना हो. एंड जो इंडिया म्यांमार थाईलैंड का ट्राइलेटरल हाईवे है उसको जल्द से जल्द पूरा करना है. एंड इनफैक्ट उसको आसियान कंट्रीज और भी जितनी आसियान कंट्रीज है उन सब तक पहुंचाना है, उसको एक्सपैंड करना है. ओके, सो अंडर दिस प्लान वी हैव टू एक्सपैंड द इंडिया म्यांमार थाईलैंड ट्राइलेटरल हाईवे और उसको जल्द से जल्द कंप्लीट करना है. ओके, एंड लेट्स टॉक अबाउट द आसियान. सो आसियान एक काफी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है, स्टैटिक क्वेश्चन पूछा जा सकता है इससे. सो इट इज अ रीजनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन कंप्राइजिंग ऑफ 10 countries. 10 साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है इसके अंदर, और ये रीजनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है. और ये क्या करता है, इट प्रमोट्स इकोनॉमिक, पोलिटिकल, एजुकेशनल, मिलिट्री, सिक्योरिटी और हर तरीके का जो भी स्फेयर होता है कंट्री का, उस सभी का कोऑपरेशन, उस सभी का इंटीग्रेशन होता है अमंग द मेंबर्स ऑफ आसियान. इट वाज एस्टैब्लिश्ड इन 1967 आफ्टर द बैंकॉक डिक्लेरेशन. द बैंकॉक डिक्लेरेशन इज द फाउंडिंग डॉक्यूमेंट ऑफ दिस आसियान. ओके, ये जो बैंकॉक डिक्लेरेशन है क्या है, फाउंडिंग डॉक्यूमेंट है आसियान का. रिमेंबर दिस थिंग ऑल्सो, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि काफी सारे डिक्लेरेशन होते हैं, लाइक दे हैव दिल्ली डिक्लेरेशन, उसी तरीके से बैंकॉक डिक्लेरेशन है जिसके बाद आसियान की फाउंडेशन रखी गई. इट्स मोटो इज वन विजन वन आइडेंटिटी वन कम्युनिटी एंड इट इज लोकेटेड इन जकार्ता इंडोनेशिया. सो गाइस, जकार्ता वाज द कैपिटल ऑफ इंडोनेशिया. नाउ कैन यू टेल मी द न्यू कैपिटल ऑफ इंडोनेशिया. कुछ समय पहले इंडोनेशिया ने अपने कैपिटल को शिफ्ट किया है. सो राइट डाउन इन कमेंट्स द नेम ऑफ द न्यू कैपिटल. ओके, सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 4 and 5. So question number 4 is, in the recently held ASEAN India ministerial meeting, ASEAN India plan of action was adopted. So this plan envisages the cooperation
इन विच फील्ड्स? सो ट्रेड, मैरिटाइम सिक्योरिटी एंड काउंटर टेररिज्म, ये तीनों ही फील्ड के अंदर कोऑपरेशन को बढ़ावा दिया जाएगा. सो देयरफॉर द करेक्ट आंसर विल बी व्हाट? ऑप्शन ई, ऑल 1, 2 and 3. ओके, एंड द क्वेश्चन नंबर 5 विच इज द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे, विद रिस्पेक्ट टू द आसियान, आइडेंटिफाई द करेक्ट स्टेटमेंट. ओके, सो वी हैव टू फाइंड द करेक्ट स्टेटमेंट. इट वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 1967 आफ्टर जकार्ता डिक्लेरेशन. यस, नो, दिस इज इनकरेक्ट. It was established in 1967, but not after Jakarta Declaration. It was Bangkok Declaration. Okay, Bangkok Declaration tha. So this statement is incorrect. Its secretariat is in Jakarta. Yes, this is correct. And it is an organization of 20 countries. No. Ye kitni countries ka organization tha? Abhi padha humne. It is an organization of 10 countries. Okay, so this statement is also incorrect. So we have only one correct statement. Therefore, the correct answer will be what? Option B, only 2. Okay. And guys, I hope आपको ये question भी clear है. And that's it for the session today. I hope you like it. For more updates, do subscribe to our channel and press the bell icon. ये session कैसा लगा? Comment करके जरूर बताना. और अगर कोई doubt हो तो जरूर पूछना. Thank you so much. मिलते कल के session में. कल के session में quiz भी होगी. So be ready for the quiz. Goodbye. Take care and God bless.